दोस्तों, चक्रफूल एक तरह का गरम मसाला है। इसका इस्तेमाल सब्जियों को सुगंधित बनाने के लिए किया जाता है। चक्रफूल इसका स्वाद मुलेठी के जैसा होता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन ए, विटामिन सी के साथ कई तरह के गुण पाए जाते हैं। चक्रफूल पेट संबंधी बीमारियों को हमेशा के लिए खत्म कर सकता है। पेट के बीमारी से ग्रस्त व्यक्ति को सब्जी में चक्रफूल डालकर खाना चाहिए। इससे काफी ज्यादा लाभ होता है। यह शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करती है, जिसमें शरीर बीमारी होने से बचा रहता है। अगर शरीर के किसी हिस्से में चोट लग जाए या फिर सूजन आ जाए तो तुरंत चक्रफूल का तेल लगाने से ठीक हो सकती है। किसी भी मौसम में होने वाली सर्दी खांसी में इसे खाना काफी लाभदायक हो सकता है। यह मुंह से आने वाली दुर्गंध भी कम कर सकता है। चक्रफूल की चाय पीने से दर्द, सूजन, एसिडिटी, गैस, कब्ज और अपच की समस्या से राहत दिलाती है। चक्रफूल पाचन शक्ति को बढ़ाता है। आप चाहे इसे जिस रूप में इस्तेमाल करें, यह लाभकारी होता है।